ये डॉक्टर 60 सालों तक हर रोज अपने लेफ्ट हैंड के उंगलियों को पड़काया और आप विश्वास नहीं करोगे एक्सरे रिपोर्ट में क्या आया। तो बचपन में जब डोनाल्ड अपनी उंगलियों को पड़काते तब सब उनको ऐसा करने से मना करते और बोलते ये सही नहीं है। अब उन दिनों कहीं पर भी एक्यूरेट नॉलेज नहीं था कि उंगलियां पड़काना सही है या फिर गलत। इसीलिए डोनाल्ड खुद एक एक्सपेरिमेंट किए। वो अगले 60 सालों तक अपने लेफ्ट हैंड के नकल को तो क्रैक किए, वहीं पर राइट हैंड को ऐसे ही छोड़ दिए और 60 सालों तक हर रोज उंगलियां पड़काने के बाद वो अपने दोनों हाथों का एक्सरे करवाए, जिसका रिजल्ट देखकर सभी शॉक हो गए क्योंकि दोनों हाथ में कोई डिफरेंस नहीं था, यानी उंगलियां पड़काने से कुछ नहीं होता। डोनाल्ड को उनके इस एक्सपेरिमेंट के लिए 2009 में IG नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया।